ऑटो एक्सट्रीम पे स्वागत है दोस्तों। मारुति सुजुकी अल्टो 800 है और अभी 1,31,000 तक चली है और इंजन में से आवाज़ आ रहा है। वैसे कस्टमर का कंसर्न है कि ऑयल के बिना एक बार चल चुकी थी क्योंकि उसका नीचे से चैम्बर है वो टूट चुका था, अभी नया डलवाया है और पूरा मिसिंग चल रही है। आपको दिखाता हूँ। वैसे बेल्ट का भी ज़्यादा नॉइज़ है लेकिन इंजन में से भी आवाज़ आ रहा है, वो आप शायद सुन सकते होगे। चलिए स्टेप बाय स्टेप देखना है। शायद इंजन ही खोलना पड़ेगा इस केस में। गाड़ी चलते चलते बंद भी हो जाती है, इंजन जाम हो जाता है, ठंडी में थोड़ा बहुत चलती है। अभी यहाँ पर आप देखते हैं ये वाला पूरा उसका चैम्बर है वो पहले नया डाला हुआ था और ऑयल फिल्टर भी, क्योंकि वो गाड़ी नीचे शायद पत्थर के साथ टकराई होगी, इसकी वजह से चैम्बर उसका टूट गया था। अभी फाइनली दोस्तों इंजन डाउन कर दिया है और अभी स्टेप बाय स्टेप सब चीज़ खोलेंगे, ठीक है। क्या क्या चीज़ ख़राब निकलता है देखते हैं आगे। अभी इंजन डाउन करके पूरा खोल रहे हैं और यहाँ पर आप इसका कंडीशन देख सकते हैं कितना ख़राब है, पूरा काला हो चुका है। ये टाइम पे सर्विसिंग ना करवाने की नतीजा है सब, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको अच्छे से सब क्लीन करना पड़ेगा। और ये हमारी क्लच प्लेट है, पूरी डेड है, वैसे ख़त्म है। क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट सब चेंज होगा। यहाँ पर ये क्लच बेरिंग का जो पूरा मार्क आ गया है, ये हमारा क्लच प्लेट का सब कचड़ा। नया सील डलेगा और ये उसका कंडीशन अंदर भी देख सकते हैं पूरा। अभी हेड बिखेरेंगे। कैम शाफ्ट अभी 1 लाख से ज़्यादा चली है, इसकी वजह से उसका टाइमिंग बेल्ट भी चेंज होगा, ठीक है। जैसे जैसे खोलते हैं वैसे दिखाता हूँ। वाटर पर भी चेक करेंगे। अभी पूरा खोल रहे हैं। ये है इसका क्लच बेरिंग, ये डेड है, आप देख सकते हैं और आवाज़ भी कर रहा है। ये भी नया डला, पूरा क्लच का सेट डलेगा। और अभी पानी का पाइप का कंडीशन भी आप देख सकते हैं ख़राब है, मेटल पाइप भी। जितना भी चीज़ ख़राब दिखेगा वो सब डलेगा, क्योंकि फिर बाद में छोटी सी चीज़ की वजह से पूरा नहीं खोलना पड़ेगा। स्टेप बाय स्टेप देख। अभी पूरा हेड खोल दिया है, वाटर पंप चेक कर रहे हैं। वैसे हल्का सा प्ले है, आवाज़ नहीं है, फिर भी देखते हैं। और स्लूप भी कटा हुआ है इसका, वैसे ठीक है। इसका प्ले आप देख सकते हैं, प्ले करो तो भाई। वैसे इतना चली है और 1-2 बार ओवर हीट भी हुई है गाड़ी, और ये ऑयल के बिना भी चली, इसलिए सब चीज़ पूरा रिपावरिंग का कंप्लीट ही करेंगे, ठीक है। ये आवाज़ सुन सकते हैं शायद आप। एक नंबर फेल है इसका। दोनों चीज़ साथ में दिखाओ भैया। नीचे से घुमाएंगे तो पिस्टन साथ में ऊपर और नीचे जाना चाहिए, बीच में हल्का सा रुक रहा है, वहाँ पर प्ले दिख रहा है आपको, ठीक है। 2 नंबर वाला हिल रहा है लेकिन 1 नंबर बिल्कुल नहीं हिल रहा है। वो आवाज़ थी ना, वो रोड की है कनेक्टिंग का, ठीक है। अभी थोड़ा हेड का कंडीशन दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पर हेड खोल के रखा है। वैसे स्पार्क प्लग तो अभी दिखने में सही लग रहे हैं, कस्टमर ने डाला हुआ था क्योंकि बोल रहे थे थोड़ा चलने पर मिसिंग हो रही थी,
तो प्लग का और वो सब काम करवाया था उसने, लेकिन रिज़ल्ट नहीं आया। वाल का कंडीशन भी अभी वैसे इतना भी ख़राब नहीं है, दिखने में तो सही है, फिर भी लीकेज चेक करेंगे। अभी कैमशाफ्ट रिमूव कर दिया है, ठीक है, और उसके बाद एग्जॉस्ट साइड हमने पानी डाला है और यहाँ पर देख सकते हैं आप 2 नंबर फेल है, यहाँ पर भी हल्का सा आया है, सब में है वैसे, लेकिन ये ज़्यादा है लीकेज, इसमें कंटिन्यूस पानी आ रहा है, ठीक है, तो ये फेल है। अभी उसको पलटा के इनलेट साइड डालेंगे। ध्यान रहे हल्के से, ज़्यादा बाहर गिरेगा तो समझ नहीं आएगा कि लीकेज है या बाहर से गिरा है, ठीक है। अभी इनलेट साइड तो इतना ज़्यादा नहीं है जितना एग्जॉस्ट था, दिखने में तो सही लग रहा है, फिर भी पूरा वाल खोल के इसका कंप्लीट काम करवाएंगे। और ओवर हीट हुई थी एक बार, तो उसका फेस भी कंप्लीट करेंगे, ठीक है। बाकी छोटी मोटी चीज़ तो है बहुत, पानी का एल्बो गला हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सब वाटर और एल्बो वगैरह। ये चैम्बर उसने नया डाला हुआ था, लीकेज हो गया था, पत्थर लगने की वजह से टूटा था और उसकी वजह से ही ऑयल निकल गया था, ठीक है। इसका कंडीशन आप देख सकते हैं, ऑयल का पूरा हैमरी है इसमें। पूरा अभी चैम्बर खोल के नीचे से ही देखेंगे, ठीक है। अभी चैम्बर खोल दिया है और यहाँ पर इसका हैमरी देख सकते हैं पूरा, ठीक है। ट्यूब भी इतना लगाता है कि पूरा ऑयल पंप में चला जाता है। वैसे एक बार इसका चैम्बर खुला था ना, पहले नया डला हुआ था, इसमें भी आप मेटल देख सकते हैं, पूरा बेरिंग टूट के अंदर गया होगा, ये सब वही चीज़ है। अभी आप देख सकते हैं चैम्बर में से मिला है पूरा टूटा हुआ। चैम्बर का कंडीशन आप देख सकते हैं यहाँ पर, पूरा हैमरी है, पूरा हैमरी है इसमें। अभी पिस्टन निकालो भाई। अभी ऑयल पंप निकाल रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा लंबे समय से ऑयल ना चेंज करने पर भी और बिना ऑयल के चली है, इसकी वजह से HFC है, बहुत ही ख़राब कंडीशन है भाई। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरा डेड है उसका बेरिंग, और ये आवाज़ उसका ही था, ठीक है। अभी पूरा खोल रहे हैं। क्या बात है, इसमें तो है मार्क, लेकिन ये पूरा बेरिंग भी आप देख सकते हैं, बेरिंग ही नहीं रहा भाई, निकालो बाहर। इतना प्ले है, क्या बात है, पूरा घूम गया है क्या? हाँ, इस साइड से तो पूरा अंदर चला गया है, ठीक। एक ख़त्म है और मेन आवाज़ जो आ रहा था वो इसका ही था, ठीक है। इस साइड से वाला नीचे भी बेरिंग सरक के इधर आ गया, ठीक है। क्रैंक भी डेड हो गया है इसका।
अभी देखते हैं पूरा रीपावरिंग पे ले जाके। अभी पिस्टन तो वैसे नहीं चलेंगे भैया, यहाँ पर आप इसका देख सकते हैं कटा हुआ, और थोड़ा ओवर हीट भी हुआ होगा, उसकी वजह से लाइन आ गया है पूरा। ये वाला हिस्सा देख रहे हैं पंच ले वो यहाँ पर। और वैसे पहले मेन कनेक्टिंग तो आपको दिखाया कनेक्टिंग। मेन चीज़ दोस्तों क्रैंक का है, पिस्टन रिंग सब डलेंगे, लेकिन क्रैंक कितने पे कटेगा उसके ऊपर है। यदि ज़्यादा कटने वाला है तो फिर क्रैंक भी नहीं चलेगा, इसका पूरा क्रैंक चेंज होगा। वी रिपावरिंग पे पूरा नाप के देखते हैं। अभी 2 नंबर वाला निकाला है, उसमें भी है डैमेज तो, लेकिन पहले वाला जितना नहीं। ये भी पूरा यहाँ पर आप देख सकते हैं, क्रैंक भी इसका कटा हुआ है। ठीक है, अभी लास्ट 3 नंबर, ये भी डेड। भाई बिना ऑयल के चलेगी तो यही हाल होगा ना। इसका भी कटा हुआ है भाई। सब में दोस्तों बेरिंग एकदम इसका फ्री हो गया है। निकालो भाई निकालो इसको भी। चलो मारो मारो, ठीक। बेरिंग अपने आप निकल जाता है दोस्तों, फ्री हो गया है पूरा, नहीं तो ये निकलना नहीं चाहिए। ठीक है, टाइट बैठता है। बेरिंग अंदर रह गया कि क्या नीचे गिर गया? यहाँ पर है भाई, कोई बात नहीं। चलिए फाइनली क्रैंक, पिस्टन, रिंग, स्लू सब चेंज करेंगे। अभी दोस्तों कंप्लीट रिपावरिंग वर्क हो गया है। पिस्टन, स्लू, मेन कनेक्टिंग, थ्रस्ट वॉशर, पिस्टन रिंग, और मेन चीज़ दोस्तों इसका क्रैंक था वो नहीं चला, दूसरा चेंज करना पड़ा। पूरा स्क्रैप से डाला है, नया स्टैंडर्ड था, क्योंकि वो पुराना वाला क्रैंक तो बहुत ज़्यादा कट चुका था, इसलिए पूरा क्रैंक ही चेंज करना पड़ा, और रिपावरिंग से नहीं सही हो रहा था। इसका कंप्लीट हो गया, और हेड का भी रिपावरिंग कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, वाल वगैरह फेस बेस तो सही था, बाकी सब चीज़ अच्छे से क्लीन करके अभी पूरा कंप्लीट फिटिंग करेंगे। ठीक है, उसका क्लच प्रेशर भी नया डालेंगे, क्लच बेरिंग सब चीज़। ठीक है, अभी फाइनली दोस्तों कंप्लीट फिटिंग कर दिया है सब कुछ। ठीक है, वैसे फिटिंग क्या, एक चक्कर भी लगा लिया है अच्छे से लंबा, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है ना। ठीक है, बाकी कूलेंट वगैरह, इंजन ऑयल सब कुछ टॉप अप कर दिया। अभी मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए स्टार्ट कर रहा हूँ, बाकी हमने तो कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, पहले इंजन का बहुत ही नॉइज़ आ रहा था, कट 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 कर कर, जो हमारा कनेक्टिंग रोड था ना उसका। अभी देखिए, ठीक है, एकदम साइलेंट है। बाकी बाहर का जो भी चीज़ डालना था वो सब कुछ डाल दिया है। चलिए, थैंक यू दोस्तों। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, और हाँ चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।